greeting everybody. Thank you, energy. Okay, let's go. My show looks very good. I was just watching you. Your expressions are amazing. And like Ritwik said, and all that, the music happens. It'll be great. You know, the best thing about this show is that to have moms come and cook, I think that's the most endearing thing. Both the moms that I met today, you know, I've fallen in love with your mom and with your mom, Ragini. Okay? I think that's what really makes the show. Because there have been so many shows where artists come, celebrities come, perform. We've done shows in the past too. But I think what makes it really special is to get your mom on national television and get them to be a part of the show. This is a show, it's an international format, which actually says, my mom cooks better than yours. That's the format of the show. We've changed it to Rasoi Ke Jang, Mommyon Ke Sang, to Indianize it. Just like we have Indianized Chinese food with Desi Chinese. And this show would not have been possible had it not been for the support of Ajay Gupta from Ching's, who, when he heard the concept, said, let's do it. And on the Colors platform, you see there are lots of shows which are, there's a lot of variety. We keep reinventing ourselves, and this is one show we felt on a Sunday afternoon. It's at 1 o'clock, am I right? Yeah, it's at 1 o'clock, when the whole family is together, to get our viewers to watch how easily you can cook, but more importantly, for them to also get an opportunity to see the lives of our celebrities, and more importantly, to see their moms. And I think that's what makes this show special. Will it happen? Yes. And she just got promoted. Now she's the CEO of Fremantle. So oh, wow. Congratulations. Wow. Thank you, Raj. It's always lovely to partner with you because you truly understand the power of formats and you're actually really supportive of entertaining content. This really wouldn't have been possible without Ajay. Not just his support, but also his passion. Ritwik. एक इंसान है रात को 12 बजे जब एनर्जी डाउन होती है ऋत्विक की एनर्जी बढ़ती है रणवीर वी वर्किंग विद यू फॉर द फर्स्ट टाइम एंड आई होप दैट वी डू मेनी मोर लाइक दिस ट्रूली दिस शो माय मॉम कुक्स बेटर देन योर्स हैज बीन इन 27 टेरिटरीज दिस इज द 28th विद योर सपोर्ट इट रियली इज अबाउट जेड डिस्कवरिंग अरे मैं खाना बना सकता हूँ यार मैंने बना लिया इट इज अबाउट कमिंग आउट कमिंग इन से मैं And like Raj said, please tune into Colors starting this Sunday at 1 o'clock for 1 month cooking, 2 months comedy, and all part heart. Thank you. आप लोगों ने एक एक झलक तो देख ली आप लोगों ने यहाँ पे शो भी देख लिया जो हम लोगों ने आप लोगों के साथ एक वो छोटा सा गेम खेला बस बाकी इसका ये छोटी सी ये छोटा सा ट्रेलर है इसकी पूरी पिक्चर आप लोगों को टीवी पे देखने को मिल जाएगी 10 नवंबर से जी बस ऐसा ही है देखिए यस मेरे लिए ये नया है मेरे लिए पहली बार है कि मैं कोई कुकिंग शो होस्ट कर रहा हूँ या यू नो ये कुकिंग शो भी नहीं कहूँगा इसको मैं हम कहेंगे कि ये इट्स अ फन यू नो फैमिली गेम शो काइंड ऑफ जिसका कुकिंग एक सिर्फ बेस है बट यस मेरे लिए नया है यस मेरे लिए बहुत एक्साइटिंग है बिकॉज मम्मियाँ इन्वॉल्व हैं और जहाँ जहाँ मम्मियाँ आ जाती हैं ना मुझे ऐसा लगता है कि यार वो सेट बड़ा पाक और बड़ा यू नो वो हो जाता है ब्लेस्ड सा हो जाता है सो आई थिंक दैट्स एग्जैक्टली व्हाई आई फील आई कंसिडर माई सेल्फ टू बी लकी ऑन दिस जी आप देखेंगे ऑफ कोर्स मेरा ही शो है डेफिनेटली हिस्सा लूंगा डेफिनेटली क्या बात करें मैं आपको हर एपिसोड में दिखूंगा यू डेफिनेटली राइट सो टू ऑल आवर व्यूअर्स हू वाचिंग अस रसोई की जंग मम्मियों के संग माई मॉम कुक्स बेटर देन योर्स ये जो इंटरनेशनल फॉर्मेट है वो आ रहा है कलर्स पे हर संडे दोपहर 1 बजे 10 नवंबर से डोंट फॉरगेट हमारा तो क्या मसालेदार था लोगों को बहुत मसाला मिलेगा हमने तो मजा की मैं एंजॉय करने आई थी और रागनी काम करने आई थी तो हमने एंजॉय किया उसने काम किया बस खत्म रागनी वाकई काम किया और मम्मा के इंस्ट्रक्शंस पे खाना अच्छा बना मेरे हिसाब से तो मेरे अच्छा ही बनाया खाना बहुत अच्छा बनाया था इसने हाँ बहुत अच्छा बनाया था थैंक गॉड कौन कॉम्पिटिशन में था मतलब सामने कोई दमदार वो आई थिंक हम अभी एपिसोड के बारे में ज़्यादा रिवील नहीं कर सकते हैं वेट टू वॉच द एपिसोड लेकिन हाँ इट्स अ फन सीरीज
हाँ मैं बनाती हूँ आई एम वेरी वेल इक्विप्ड इन द किचन. हाँ मैं आई एम नॉट सम हाई लेवल कुक और सम मिशलिन शेफ सॉर्ट ऑफ फूड. आई डोंट मेक नीदर डू आई मेक सम गोरमे फूड नथिंग. आई कैन मेक बेसिक घर का खाना. सर्वाइवल के लिए जितना खाना बनाने की ज़रूरत है उतना मैं बना लेती हूँ. पर यहाँ पे मज़ा इस चीज़ में आई मीन कि खाना बनाने जो ड्रामा चल रहा होता है ना आजू बाजू में. ऋत्विक बहुत डांट रहा था बीच में. ऋत्विक बहुत लुड़बुड़ कर रहा था. इनको बड़ा मजा आया. ऋत्विक ने मेरी टांग खींची. इनको बड़ा मजा आया खाना बनाते वक्त. मुझे कोई नैक कर रहा है, मुझे कोई तंग कर रहा है. और उसमें हम खाना बना रहे थे, हम एंजॉय कर रहे थे और ऋत्विक हमको तंग किए जा रहा था. आपको नहीं, आप दोनों मुझे तंग. ओके. बिकॉज खाना तो मैं बना रही थी. ये दोनों साइड में खड़े रह के कॉमेंट्स से गाने गा रहे हैं, रैप्स बना रहे हैं मेरे ऊपर. दे आर पुलिंग फास्ट वंस ऑन मी. और मेरी यहाँ हालत ख़राब हो रही थी बिकॉज आई हैड टू कुक अ लॉट इन अ वेरी लिटिल स्पेसिफिक टाइम, इन वेरी स्पेसिफिक टाइम. सो यार इट वॉज वेरी हेक्टिक फॉर मी एंड दैट इज़ अ दे वर लविंग इट इवन मोर. नहीं नहीं ऐसी कुछ बात नहीं. ऋतिक ने हमारी बड़ी टांग खींची है और जो खाना बना रहे थे उनको बनाने नहीं दे रहा था तो भी मैंने उसको बड़ा प्रेज किया बिकॉज ही वॉज डूइंग हिज जॉब. वो अपना काम कर रहा था, हम अपना काम कर रहे थे. यस प्लीज़ ये शो देखें मॉम्स के लिए. हम लोग तो आते ही रहते हैं बार बार इधर उधर, आपको कहीं ना कहीं दिख ही जाते हैं. बट मॉम्स जो हैं वो इस शो में दिखने वाली हैं. और कैसे ये मॉम्स अपने सारे बच्चों को डांट रही हैं वो ज़्यादा मज़ेदार है. बिकॉज दिस इज़ व्हेन योर ट्रू साइड कम्स आउट, यू नो, इन फ्रंट ऑफ योर मदर. द रियल द किड कम्स आउट. दैट्स द वर्थ ऑफ दिस शो. दैट्स द यूएसपी ऑफ दिस शो आई थिंक. एंड दैट्स रियली गुड. इट्स अ वेरी हार्ट वार्मिंग शो. आप कुछ कहेंगे सच में जैसे घर में डांट एक्चुअली हम एंजॉय कर रहे थे. अब उसमें डांटा हो या मजा की हो उनको तो डांटने में ही एंजॉयमेंट है ना. अभी कैमरा पे डांटने को मिल रहा है, सोचो कितना मजा आया होगा. नहीं मैंने बहुत एंजॉय किया. आप डांट रहे हो अपनी बेटी को, कितना मजा आया. मुझे कोई यहाँ पर शब्द चूज नहीं करने पड़े थे जैसे मैं रेडियो में करती हूँ या कहीं अपने शो में करती हूँ. मैं बस मैं थी और मैं एंजॉय कर रही थी. तो जरूर देखिए रसोई की जंग मम्मियों के संग. तो रसोई की जंग में मम्मी लगी हुई है, हीरोइंस नहीं लगी हुई या हीरो नहीं लगे हुए. तो पहले मम्मियों को देखिए. देखिए इस शो में बहुत कुछ नया है. इस शो में पहली बार खाने को एक प्रॉपर स्वाभाविक रूप से सहज भाव से प्रेजेंट किया गया है. जैसे कि घरों में खाना बनता है उस तरह से प्रेजेंट किया गया है. कोई प्रीटेंस नहीं है इसमें, कोई दिखावा नहीं है. फूड इज़ एज इट इज़. और दूसरी चीज़ शो में माँ के हाथ का जादू है, यू नो. तो मम्मियाँ जब किचन में खड़ी होती हैं और अपने बच्चों से, जो कभी कभी नालायक भी हो सकते हैं किचन में, खाना कैसे बनाती हैं, दिस इज़ व्हाट द शो इज़ अबाउट. बिल्कुल बिल्कुल. इसमें ऑडियंस को रेसिपीज़ भी पता चलेंगी. कुछ हम नुस्खे भी दे रहे हैं, टिप्स भी दे रहे हैं, ट्रिक्स भी दे रहे हैं. कुछ नुस्खे दे रहे हैं जो ऑडियंस को पता चलेंगे कि चीज़ों को जल्दी और अच्छे तरीके से या नए नुस्खों के साथ कैसे किया जाए. नहीं जी, कुछ इसमें हमारा एक मिनी चैलेंज है. मिनी चैलेंज में चिंग्स की रेसिपीज़ होंगी. बाकी नॉर्मल रेसिपीज़ होंगी जो मम्मा का खाना है, जो वो घर पे बनाती हैं. अगर वो दाल चावल शाही पनीर बनाती हैं तो दाल चावल शाही पनीर बनाना है. अगर वो बंगाली खाना बनाती है तो बंगाली खाना बनाना है. पंजाबी बनाती है पंजाबी. अगर ढोकला तो ढोकला, खांडवी तो खांडवी. मतलब सब कुछ है. इसमें सिर्फ मदर और बच्चों के बीच में ही है या आप भी कहीं ना कहीं नजर आएंगे कुछ बना? मैं कुछ फॉर अ चेंज मैं कुछ बना नहीं रहा हूँ. मैं सिर्फ खा रहा हूँ और बनवा रहा हूँ. तो मैं शुरू में आऊँगा, एक दो चैलेंजेस मैं करवाऊँगा और उसके बाद मैं गायब हो जाऊँगा आँख बंद करके खाना टेस्ट करने के लिए. फिर मैं अंत में आऊँगा जब मैं डिशेज को समझाऊँगा और रिजल्ट्स बताऊंगा और कुछ टिप्स ट्रिक्स और नुस्खे दूंगा. जैसे आज हमने देखा काफ़ी फन मेकिंग था सब कुछ, जैसे कभी रायता था उसमें कहने के जैसे आपने कहा, तो कितना मतलब आपके लिए फन है? बहुत फन है जी. देखिए खाना बनाते समय मज़ा नहीं आया तो खाना कभी अच्छा नहीं बन सकता. मेरा सिंपल सा बिलीफ है दैट के खाने से भाव का निर्वाह होता है. तो जो आपका भाव है, जो आपका इमोशन है, वो खाने में ट्रांसलेट होना ही चाहिए. इसलिए हैप्पीनेस जो है ना अंदर होनी चाहिए. खुशी अगर अंदर रहेगी तो प्लेट में झलकेगी. और इस शो में खुशी बहुत है.
देखिए व्यूअर्स को ये कहना चाहेंगे कि 12 नवंबर को दोपहर 1 बजे कलर्स चैनल लगा लीजिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत सारी नई चीज़ें सीखेंगे, देखेंगे, कुछ पुरानी चीज़ें देख के हंसेंगे, और जो कुछ भी देखेंगे आपको अपनी मम्मा की याद ज़रूर आएगी, मेरे को तो हर बार आएगी।